हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका नए वीडियो में। आज के हम वीडियो में बात करने वाले हैं कीबोर्ड जो साउंड होती है कीबोर्ड पर, तो हम उसको कैसे ऑफ कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि आप मेरा ये कीबोर्ड देख रहे हैं और ये देखिए मैं कुछ भी टाइप करता हूँ तो ये साउंड कर रहा है। तो इस साउंड को हम कैसे, ये देखिए इस साउंड को हम कैसे ऑफ कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिए। फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास ये रेडमी का फ़ोन है। तो चलिए फिर से वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें सेटिंग को ओपन करना होगा। सेटिंग को ओपन करते ही आपको इस तरीके का आइकन शो हो जाएगा और आपको इसको ऊपर की साइड थोड़ा सा स्क्रॉल करना होगा। सॉरी फ्रेंड्स, सेटिंग पर तो मैं इसलिए जाता हूँ क्योंकि हमारा ये सर्च बार ऊपर ही दिख जाता है। सॉरी फ्रेंड्स, तो सर्च बार आपको जहाँ भी आपका सर्च बार हो, जैसे कि मेरा भी यहाँ पर सर्च बार है, तो सर्च बार पर जैसे ही हम जाएंगे तो यहाँ पर आपको कीबोर्ड आ जाएगा। कीबोर्ड को आते ही आप देख सकते हैं यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको 3 लाइन्स दिखा रहा है, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपको इस तरीके का ये थोड़ा सा आइकन शो हो जाएगा आपको कीबोर्ड पर ही, और यहाँ पर आपको सेटिंग नज़र आ रही है तो सेटिंग पर क्लिक करेंगे। सेटिंग पर क्लिक करते ही आपको इस तरीके का आइकन शो हो जाएगा और आपको इसको ऊपर की साइड थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि हमारा साउंड है, तो ये हम साउंड है तो हम इसको ऑफ़ कर लेते हैं। ऑफ़ करते ही आप देख सकते हैं मेरा ये जो कीबोर्ड है इसकी जो साउंड है ये ऑफ़ हो गई है। देख सकते हैं आप, मैं बैक कर रहा हूँ, कुछ भी कर रहा हूँ तो साउंड नहीं आ रही है। तो इस प्रकार से हम इसको साउंड को ऑफ़ कर सकते हैं। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।